जयाल आलमीन उमर शरीफ साहब की उनको रूह को इस साल सवाब पहुँचा जाएल आलमी उनके अहल अयाल उनके अहल ख़ाना उनके चाहने वालों उनसे मोहब्बत करने वालों को सब्र जमील अता फ़रमा जाएल आलमीन उनके दर्जा बुलंद फरमा सुबहान रबा य तो इसलिए आज हम और अपनी इस मीडिया कॉन्फ्रेंस में कोई और बात नहीं करना चाह रहे आज हम तीन रोज़ तक हम समझते हैं कि तहरीक सिंध उनकी याद में अपनी अहम सियासी जो, जो भी उनके गम में उनकी याद में हम अपनी तमाम शोक का ऐलान करते हैं और मैं समझ सकता हूँ कि उनकी कमी को बड़ा महसूस किया जाएगा और जिस अंदाज से मैं शुक्रगुजार हूं सिंध हुकूमत का भी और वफाकी हुकूमत का भी और यह अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि पाकिस्तान अपने उन लोगों का जो कि मुल्क का सरमाया होते हैं उनके साथ खड़ा होता है कि जिस अंदाज से उनकी बीमारी में दोनों हुकूमतों ने भरपूर बढ़ चढ़ कर अपना किरदार अदा किया और बहसीत कौम बात एक स्टेट बैसीत एक रियासत हमने अपने जो मैक्सिमम सपोर्ट हो सकती थी वो सूबा हुकूमत ने भी उनकी की और वफाक ने भी उनकी मदद की और वो यहाँ से गए उनकी अहलिया को भी हम सलाम पेश करते हैं उनके अहल ख़ाना को भी सलाम पेश करते हैं कि उन्होंने बड़ी जिद्दोजहद कीमर शरीफ साहब के लिए उमर शरीफ साहब को बहुत सारे अवार्ड से नवाजा गया उमर शरीफ साहब वो शख्सियत थे कि जो जब सामने आते थे ख़ुशियाँ बिखेरते थे उमर शरीफ साहब ने इस मुल्क के लिए मैं समझ सकता हूँ कि वो एक चमकता हुआ सितारा थे उमर शरीफ साहब अपने आप में एक अंजुमन थे उन्होंने जिस उम्र से जिस उम्र में उन्होंने स्टार्ट किया और मैं कहना चाहता हूँ वो हमारे शहर कराची वालों के लिए इस शहर कराची के लिए हमारे सूबे के लिए इस मुल्क के लिए हमारे सर का ताज थे ऐसे लोग शख्सियात बड़ी देर से पैदा होती हैं और शायद उनकी जगह कोई और ना ले सके तो उमर शरीफ आप हम सबको हंसाते थे आज आप आग हमें रुला गए ये पूरी कौम आपको सलाम पेश करती है आपके लिए मफ़रत करती है और आज हम आपकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है हम उमर शरीफ साहब को तहसीन पेश करते हुए ख़त्म करते हैं। थैंक यू सर आप दोस्तों से आज माजरत करूँगा आज हमारा एक दो दफ़ा टाइम तब्दील करना पड़ा चूँकि एक मीटिंग आ गई थी पहले वो उनकी मीटिंग आ गई फिर फवाद चौई साहब आ गए तो मैं आप सब कैमरा मैन दोस्तों से आप सहाफ़ियों से आज की माजरत